नमस्कार, मैं हूँ सपना खंडेलवाल, ऑथर ऑफ एमेजॉन बेस्ट सेलर अनलीश द शक्ति विद इन, क्रिएटर ऑफ इंडिया साड़ी चैलेंज फेसबुक ग्रुप, को फाउंडर ऑफ देव दीदी फाउंडेशन एंड एंटरप्रेन्योर फॉर द लास्ट 30 years डूइंग माई ओन बिजनेस ऑफ रेनोवेटिंग प्रेशियस ज्वेलरी. ये जो सीरीज है ये देव दीदी फाउंडेशन के तहत चल रही है, पर्सनैलिटी अपने ऑनलाइन पर्सनल ट्रांसफॉर्मेशन सीरीज इन विच वी आर रीचिंग आउट टू विमेन, इन विच वी आर रीचिंग आउट टू मेंबर्स टू अपस्किल देमसेल्व्स, टू ओवरकम देयर फियर, ओवरकम देयर एंग्जाइटी एंड स्ट्रेस, एंड टू यूज द टाइम अवेलेबल to work on ourselves and upskill ourselves. As it is, we women are known to be shaktis, hai na? Hum sab shakti ka swaroop hain. To wo shakti hamare andar hai aur hame use unleash karna hai, hai na? Hamari yehi journey rahi hai. And today, I take great pride in announcing, in welcoming, in calling the speaker for the session, a highly erudite man and a chef. But before that, let me welcome the co-host, the co-founder of Devi Dithi Foundation, the dynamic co-founder of Devi Dithi Foundation, Vandana Gupta. Vandadi. Yes, give me a second. Vandadi. Yeah, thank you, Sapna. Good evening all. And once again, I thank all of you to be here. अब जैसे आप लोग जानते ही हैं, देवदीति फाउंडेशन वाज स्टार्टेड 5 years बैक एंड इट इज एन ऑर्गेनाइजेशन बेसिकली वर्किंग फॉर वुमेन एंड इट्स ऑफ वुमेन, सो वी आर वर्किंग फॉर ईच अदर आल्सो एंड इट्स अ वुमेन्स ऑर्गेनाइजेशन. एंड हेयर हमारा जो कोर विजन रहा है इज टू एम्पावर वुमेन ऑफ आवर ओन सोसाइटी, आवर सोशल ग्रुप, फ्रॉम ईच एंड एवरी वॉक. इट्स नॉट जस्ट होम मेकर or an entrepreneur, it's from all the parts of the society that we are here to empower them. Maybe you are a big entrepreneur, but kai bari kya hota hai, empowerment nahi hoti, kai bari aapko confidence nahi hota, to aap itna kama bhi rahe ho fir bhi confidence gain nahi hota. So Dev Didi Foundation is working on women for that, and we are trying to involve women of our society in both offline and online mode. And all these socio-cultural events performed by themselves, scripted by them. So, in turn, empowering the women of our society and thus making them so independent that they can empower each other. And then the lower society में से भी हम अपने जो help है उनको भी empower कर पाए. हमें अपने अपने इतना confidence होना चाहिए कि हम एक दूसरे को empower कर पाए. So, our पर्सनल और देवदीति फाउंडेशन के जो भी मेंबर्स हैं, जो भी हमारे से एसोसिएटेड हैं, उन सब से और जो फीडबैक भी मिलता है कि हाँ, हम जो पॉजिटिव सोशल चेंज की तरफ काम कर रहे हैं, वी आर अचीविंग इट इन अ थोड़ा बहुत धीरे धीरे चाहे, बट दिस सीरीज आई बिलीव इन लॉकडाउन पीरियड विल हेल्प मोस्ट ऑफ अस, बिकॉज ऑन फिजिकल इवेंट्स हम कर नहीं पा रहे हैं, तो ऑनलाइन हमारा जितना प्रोग्राम चल रहा है और जितनी हमारे अच्छे अच्छे स्पीकर्स आ रहे हैं, हमारी नॉलेज बढ़ा रहे हैं, उसके लिए मैं आप सब लोगों का भी टू बी अ पेशेंट लिसनर एंड टू बी हेयर टू ग्रास्प नॉलेज, इट्स अ वंडरफुल थिंग एट 4 o'clock इन द आफ्टरनून व्हेन एवरीबॉडी वांट्स टू टेक अ नैप. सो हेयर टुडे हम अपना जो आज हमारे स्पीकर हैं सुवीर जी, उनको वेलकम करते हैं. ओवर टू यू सपना. थैंक यू. Thank you, Vandadi. Thank you. And I take great pride in giving you a little information about the erudite Suvir, about the knowledgeable Suvir, about the great human being that he is. Him being a chef and a celebrated author. Now, there are two diametrically different things. Kaun sochega? Ek chef, ek author bhi ho sakta hai, hai na? Aur ye wo chef hai, jo Michelin starred hai. He is the first one अमेरिका में जिनको एक इंडियन रेस्टोरेंट को मिशलिन स्टार बना है.
So without taking too much of your time, and I've been very impressed by his writings, his Instamatic, which I read a little bit, has done a great, has left a great impression on me. So he not only talks about recipes, he clicks pictures, and he's a very people-friendly person. And जिस तरीके के reviews उनके work को मिले हैं, so I think it's without further ado, I need to welcome him in. And Suvir, can I see where you are? Because we are more than 50 people on the call, so let me just get a hang of it. Suvir, give me a second. I want to announce you in. Yes, and you have more than 50 women looking out for you, Suvir. Suvir, you're unmuted. Please carry on. Thank you for the warm welcome. Namaskar. अब मेरे को आप लोगों के पल्लू देखने हैं, सीधे उल्टे जैसे भी आप लोगों ने पहने हैं. पहले तो सब दिखाइए एंड फिर पेटीकोट की कलर दिखाइए, फिर ब्लाउजेस का पीछा दिखाइए. This is Zoom session. You can't ask for more. I'm able to see you, Suvir. Is everybody able to see him? No. Okay, so why are we not able to see you, Suvir? It's telling me it's showing my video too. No, but on our screen you're not visible. So I'm just wondering why. Are you your video is on? But yeah, I can see him. Bhabhi, I can see him now. Oh, all right. Okay. Okay. देखिए बस नजरिया जिनका ठीक है उन्हीं को मैं दिखूंगा. अब हमारा भी ठीक हो गया, हमें भी दिख रहे हैं आप. थैंक यू सुवीर. तो नमस्कार. यू नो दिस इज द न्यू बुक, ये आप लोग संडे को आपको दिखेगी. एंड ये मैं आपको एक बात बता रहा हूँ जो किसी और को नहीं पता, संडे को हिंदुस्तान टाइम्स ब्रंच मैगजीन में इस किताब का रिव्यू आ रहा है. एंड फिर संडे शाम को 7:30 आप लोग इंस्टाग्राम में हिंदुस्तान टाइम्स के HT ब्रंच के इंस्टाग्राम पेज पे आइएगा. आधे घंटे डॉक्टर शशि थरूर और मेरी इस बुक के ऊपर कॉन्वर्सेशन होगी. That's wonderful, Suvir. That's really great. Great. Wonderful. Thank you. The book is called Instamatic, and it's Instamatic, Instapics, Insta Sayings, Insta Wisdom. A chef's deeper, more thoughtful look into today's Insta world. ये मैं 1972 पे मेरी पैदाइशी है, 29 नवंबर इस साल. सब लोग आप लोग मेरे को बस 1 करोड़ रुपया भेजेगा, ज्यादा नहीं, तो नहीं पर मैं न्यूयॉर्क गया जब मैं 20 साल का था 1993 में, और वहां मैं आर्ट हिस्ट्री, आर्ट कमर्शियल आर्ट, विजुअल आर्ट पढ़ने के लिए गया. और जब मैं वहां पे पहुंचा, खाना बहुत अलग किस्म का उस समय न्यूयॉर्क में मिलता था, आज का न्यूयॉर्क नहीं था वो. एंड जो हिंदुस्तानी खाना था, इंडियन फूड, वो बटर चिकन, दाल मखनी, पनीर मखनी, ये बस डिशेस ही जो लोग जानते थे. और आजकल भी ज्यादातर हम लोग हिंदुस्तानियों की कमी है कि हम लोग दुनिया को ये दिखाते हैं. तो मेरे को शर्म आती थी कि मैं एक घर से गया जहाँ पे कटहल की बिरयानी, बेसन की कतली, गट्टे की सब्जी, और भरवा टिंडे, भरवा करेले, जिमीकंद के कोफ्ते, दाल वाले दमालू, क्या क्या चीजें बनती थी. और हिंदुस्तानी लोग बाहर अपने मुल्क से और अपने रेस्टोरेंट्स में इंडिया में बटर चिकन, दाल मखनी, पनीर मखनी, ये जैनी पिज्जा, ये हमारा लेंथ और ब्रेथ हमारी क्रिएटिविटी का था. तो मेरे को शर्म आती थी हिंदुस्तानी होने में. तो मैं अपने घर पे जब मैं 20 साल का था, रूममेट होम में लोगों को खाना खिला खिला के बना के खिलाता था. एंड इसीलिए क्योंकि मुझे लोगों को दिखाना था कि मेरे मुल्क का खाना भी लाइट, फ्लेवरफुल, डेलिकेट, सीजनल, डिलिशियस, रीजनल, नुआंस्ड हो सकता है. लोग सोचते कि अगर खूब सारा तेल, खूब सारे डालडा, मलाई डाल दो खाने में तो वो हिंदुस्तानी खाना है. और हम लोग निकम्मे हैं कि हम लोग पूरी दुनिया को वही खाना अपना बड़े गर्व से दिखाते हैं. और जब हम बाहर जाते हैं, अगर किसी ने करेला, जिमीकंद और बैंगन दे दी, तो हम लोग उसके ऊपर अपना चेहरा भी नहीं दिखाते, उसके ऊपर आंखें भी नहीं डालते, क्योंकि हमें शर्मिंदगी होती है वो खाना देख के. वो तो मम्मी बनाती है, पूरी दुनिया जो माँ बनाती है उसको एक बहुत ऊंची पदवी पे डालती है, और हम देसी लोग हैं जो निकम्मे हैं कि हम उसके ऊपर हंसते हैं. तो जब तक वो बात नहीं बदलेगी, हिंदुस्तान का नाम रोशन नहीं होगा. और हम लोगों को, आप जो माएं हैं यहाँ पे, लेडीज हैं, जो होस्ट हैं,
आप लोगों को ये बात आगे लेके जानी है कि आप लोगों को माइंडफुल रहना है कि हमारे को हमारे आप साड़ियों को लेके तो आप क्योंकि वो एक अडोर्नमेंट है, आप लोग बहुत फैशनेबल बन गई है कि सब साड़ियां पहन के दिखाना चाहती हैं दुनिया को, पर जब तक आप करेले को, जिमीकंद को, बैंगन को, कद्दू को, परवल को उसी गर्व से नहीं दिखाएंगी दुनिया को, आप लोग का यू आर स्टिल अ फेलियर, क्योंकि आपको आपके खाने को दुनिया तब तक चीप, ग्रीसी, ग्लॉपी, वेरी लो एंड क्विजीन मानती है। जब आपकी क्विजीन को वो लो एंड मानते हैं तो वो सोचते हैं कि आप बंदर की तरह खाना खाते हैं, जब आप बंदर की तरह खाना खाते तो आपको वानर सेना की तरह रिस्पेक्ट देते हैं, नॉट लाइक द हनुमान जी जिसकी आप पूजा करते हैं। यू आर व्हाट यू ईट, जो आप जिसको खाते हैं गर्भ से वो आपको बनाता है एक गर्भवती इंसान। तो दीज आर द थिंग्स वी हैव टू रिमेम्बर। हमारी जो मेन होस्ट है जो जिनका नाम मैंने नहीं देखा, जिन्होंने बूटियों वाली साड़ी पहनी हुई है विद द झुमकास, वो शैंडलियर इयररिंग्स के साथ, आप हंस रही है मेरी मेरे If I can speak, भाभी, हाँ जी, you are Yes. वो सुवीर, मैंने वो हंसनी क्योंकि मैं हिंदी में बोल रहा हूँ। नहीं नहीं, आपको पता है मैंने अपनी स्कूलिंग हिंदी मीडियम में की है, और ऐसा नहीं है कि मेरे को इंग्लिश बोलने का शौक है, मैं ज्यादातर हिंदी में ही कन्वर्सेशन करती हूँ, बट आजकल हमारी बोलचाल ही ऐसी हो गई है वो इंग्लिश हो गई है। उसको और... मेरे जमाने में आप लोग तो बहुत यंग हैं, पर जब मेरी पैदाइशी हुई इसको हिंदुस्तानी कहा करते थे कि हम लोग हिंदुस्तानी बोलते हैं, अंग्रेजी, अरबी, फारसी, तुर्की और हिंदी और संस्कृत सब मिली जुली तरह आते हैं। उर्दू पाकिस्तान में से उर्दू कहा जाता है, प्री पार्टीशन इंडिया में हिंदुस्तानी खड़ी बोली, यू नो व्हिच इज व्हाट पीपल टॉक। यस, और हमारे में उस टाइम उर्दू बहुत ज्यादा थी, हिंदी कम यूज करते थे हम लोग भी, क्योंकि बॉलीवुड का बहुत ज्यादा हमारे पर इम्पैक्ट था। एंड दैट टाइम ओनली जनरली जो पिक्चर्स आती थी 60s और 70s में सारी वो मुगल उसकी मोमडन्स के फैमिलीज के ऊपर आती थी। वो हमारी लैंग्वेज तो है, लैंग्वेज में हमें अपनी, वी आर ऑल्सो वेरी प्राउड ऑफ आर लैंग्वेज, इट्स नॉट दैट, इट्स जस्ट दैट कि आज हम बच्चों को पढ़ाते पढ़ाते इंग्लिश में शिफ्ट हो गए हैं, और हमारी बोलचाल भी आपस में, क्योंकि हमारे बिजनेस में भी हम इंग्लिश ज्यादा यूज करते हैं, क्योंकि दूसरे आदमी को अगर आपको इम्प्रेस करना है तो इंग्लिश हैज बीन द लैंग्वेज। तो ओके, आई एम सो सॉरी सॉरी, यू हैव गिवन मी अनदर टॉपिक टू टॉक अबाउट विद द इंस्टा विजडम, दैट बिकॉज़ हम लोग इंग्लिश में काम कर रहे हैं उसका मतलब ये नहीं है कि हमें हमारे कल्चर पे गर्व कम होना चाहिए। हमारे को यू नो आप साड़ियां तो पहन रही है क्योंकि आपको लगता है यू आर अडॉर्न्ड विद देम, टिल द डे दैट वी डोंट फील कि हमारा खाना, हमारी लैंग्वेजेस, एक लैंग्वेज नहीं, हिंदुस्तानी का जो गंगा, हिंदुस्तान का गंगा जमुना कल्चर कहा जाता था, वो जीनत था, उसको दुनिया में कभी किसी और मुल्क में ऐसी रिस्पेक्ट नहीं दी गई, क्योंकि एक हिंदुस्तान सोने की चिड़िया जिसे कहा करते थे, वहां पे मुगल राजा, मुगल एम्प्रेस राजा बीरबल, उनके हाजिर जवाब मिनिस्टर, उनकी कोर्ट के राजा थे राजा बीरबल, एम्प्रेस अकबर को तहजीब, तमीज और सलीकत सिखाया करते थे। तो वो खूबी थी हमारे हिंदुस्तान की कि अकबर, राजा बीरबल जो हिंदू थे उनसे पूछ रहे कि राजा बीरबल हमें इसको कैसे खाए खिचड़ी, तो खिचड़ी वो कायस्थ थे, हिंदू थे, उन्होंने महाराजा अकबर को खिचड़ी बनानी सिखाई और अकबर महाराजा ने उनसे सीखी। तो वो हिंदुस्तान का बहुत गोल्डन पीरियड उसको कहते हैं कि हम लोगों ने जो कोई हमें कुछ देता था उसको बेटर करा। इंडिया की खूबी थी कि इंडिया में कोई भी आया इन्वेडर वो इंडियन बन के चला गया, ना हिंदू बना, ना मुसलमान बना, ना ईसाई बना, वो इंडियननेस लेके चला गया। तो हमें वो चीज कभी नहीं खोनी है कि जो इंडिया की खूबी थी वो पूरी दुनिया को इंडल्ज करती थी, पूरी दुनिया को सुनती थी, उसकी बात देखती थी, उसको रूल भी करने दिया अपने आप को, ना वो इंडिया को भूली ना वो दूसरे को भूली। हमने अपनी खिचड़ी पकाई कई तरह से, खिचड़ी तो पकाते थे हम लोग, पर हमारी जो कारीगरी थी, एम्ब्रॉयडरी, हमारी साड़ियों की वीव, उन्होंने मुगल से लिया, उन्होंने चाइनीज से लिया, उन्होंने ईस्ट एशियन वियतनाम से ली टेक्निक्स ऑफ वीविंग और उनको अपनी साड़ी ट्रेडिशन में डाल दिया। वो हमारी खूबी थी कि हम औरों को देख के अपने आप को और सुनहरा, सोने पे सुहागा कर देते थे।
तो दिस इज द इंडिया जो हमें भूलना नहीं है. बहुत इजी चीज होती है आजकल पॉलिटिक्स हम लोगों को डिवाइड करने की. हमारे सियासतदार, हमारे मुल्ला, हमारे पंडित, हमारे पादरी, वो सब चाहते कि हम डर जाएं दूसरे से. पर जो इंडिया भारत जो शाइन करता था उसमें हम डरते नहीं थे एक दूसरे से. हम एक दूसरे को एक्सेप्ट करते थे, एक दूसरे से सीखते थे. मेरी जो हमारे मेरे फादर के जो मोहम्मदन फ्रेंड थे वो लोग दिवाली की खीर बनाते थे और हमारे घर पे ईद की शीर खुरमा बनता था क्योंकि वो सेवई की खीर मुसलमान लोग और भी बढ़िया बनाते हैं. उसमें जितना हम लोग चावल की खीर में जान डालते हैं दिवाली जन्माष्टमी के टाइम पे, वो लोग उतनी जान अपनी सेवई की खीर में डालते हैं. तो हम एक दूसरे से ये सब सीख, सुसभ्यता हम लोगों की, यू नो एटिकेट वी कैन लर्न. सो दैट इज द इंडिया दैट आई रोमांस. समबडी सेड टू मी, आप आर यू अमेरिकन और इंडियन? आई सेड बाय longevity, I've lived in America 27 years, in India 20 years. So I'm more American than I'm Indian. But जब रोहित बाल अमेरिका आया करते थे फैशन शोज के लिए, मैं साड़ियां बांधता था सारी मॉडल्स की जो रोहित लेके आता था अपने साथ, क्योंकि मैंने अपनी माँ को हमेशा साड़ी पहने देखा, अपनी दादी को, अपनी नानी को, और हमारी सारी भुआएं, मौसियां, चाचियां, ताइयां सब साड़ियां ही पहनती थी. जो आजकल पंजाबी सूट कहते हैं, सलवार कमीज कुर्ता पजामा, अगर किसी ने पहना भी कभी बाहर नहीं पहना, वो नाइटी जैसे पहन लिया करती थी पर बाहर नहीं जाती थी बिना साड़ी के. क्योंकि मेरी मदर, कल हमारे दोस्त आमिर, मेरे जो डिजाइनर हैं, जो मेरे दोस्त हैं खास, उनको कह रही थी कि आमिर मैं जब अमेरिका गई 1984 में, मैंने सारी लेडीज को काले काले कपड़े पहने देखा, कहती मेरी आंखें बोर हो जाती थी, कुछ ब्लैक ब्लू ग्रे इसमें ही सब खत्म. कहती जब हम लोग साड़ी पहनते, कहती मेरे को लोग $500 की, मेरे मामा उनको एक इवेंट पे लेके गए, $500 की टेबल की एक सीट थी पर पर्सन 1984 में. आमिर को बता रही कि आमिर लोग मेरी साड़ी छू के कहते व्हाट इज दिस, वाह ये क्या है. कहती उन बंदरों ने कभी सिल्क नहीं देखी इतनी बढ़िया तरह वोवन. तो यू नो हमारी कल्चर की खूबी ये है कि हमने इतना सीखा है दुनिया से और उतना उसको तराशा है और उस और भी खूबी से उसको असेंबल करा है एक साथ. चाइनीज लोग जो भी कुछ बनाते हैं वो औरों से चोरी करके उसको चीप वर्जन बनाते थे, हिंदुस्तान में हम उसको एक बेहतर वर्जन बना सकते हैं. तो आप जो लेडीज हैं, आपकी बिंदियां, आपकी साड़ियां, आपकी स्माइल्स ऐसी चमक रही हैं, वो और भी चमकेंगी जब आप लोग अपनी कल्चर पे, वेदर इट्स गंगा का कल्चर या जमुना का कल्चर, पूरा लेके आप आगे जाएं. क्योंकि आपकी जो साड़ियां वीवर्स बना रहे हैं वो कौन है, ज्यादातर मोहम्मदन है, पर वो उस ट्रेडिशन को जो हिंदू ट्रेडिशन था उसको कभी घूमने नहीं दे रहे हैं. मैंने 40 साल इंडियन क्लासिकल म्यूजिक सीखा है. मेरी गुरु की गुरुजी पंडित जसराज जी हैं. पंडित जसराज हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक के मार्तंड है, उनसे बड़ा कोई गायक नहीं है. और वो मुसलमान थे, वो कहते जस राजा तस प्रजा. तो 6 बारी उनकी फैमिली का नाम बदला गया, आखिरी बारी फिर हिंदू बन गए. पर कहते हमारे जो उनका एंसेस्ट्रल ग्रेव है ग्वालियर में, वहां पे ग्रेव है उनके ग्रेट ग्रैंडफादर का, ग्रैंडफादर का और फादर का, क्योंकि तीनों मुसलमान थे उनके पहले. तो कहते हैं सुबीर जो भी अल्लाह मेहरबान, भगवान मेहरबान, कहते हमें ये समझनी है बात कि से जस राजा तस प्रजा. हमने PhD नहीं करा कि कौन बेहतर है, कौन ज्यादा अच्छा है, जो माँ बाप बोलते हम वैसे बन गए. तो पंडित जी गाते 108 विष्णु के नाम, जब वो उसको गाते लोग रोने लग जाते हैं. मेरे बिजनेस पार्टनर देवी पे, जो पहला नॉन फ्रेंच रेस्टोरेंट अमेरिका का मिशलन स्टार जिसको मिला, वो राकेश अग्रवाल जी थे, उनकी 3 साल पहले डेथ हो गई. राकेश जी डाइड एट 55. पर राकेश जी जब पहली बारी मुझे मिले, वो मेरे को पंडित जी के साथ मिले, पंडित जी गा रहे थे स्टेज पे, मैं तानपुरा बजा रहा था. मैं निकला तो उन्होंने कहा सुबीर तुम्हारा खाना इतना मशहूर है, मेरे को पता नहीं था तुम गा भी सकते हो. तो राकेश जी ने मुझे पैसे दिए और बोला रेस्टोरेंट खोल लो. तो राकेश जी फिर आए मेरे घर पे और पंडित जी मेरे घर पे न्यूयॉर्क में गाना गा रहे थे. मेरे को कहते सुबीर मैं ना मंदिर जाता हूँ ना मैं, मेरा एक मंदिर है पैसा, इसे मैं बनिया हूँ, मैं गिनता हूँ, अगर मेरी उंगलियां गिन नहीं रही है मैं मरा हुआ हूँ. तो इसे मैंने आज तक सोचा नहीं कि मैं मंदिर जाऊंगा, इसे पर तुम्हारे घर पे बैठे बैठे मुझे एक नया भगवान मिल गया. आई सेड कौन राकेश जी? कहते पंडित जसराज. इसे जो उन्होंने गाया है मुझे लगा उस कमरे में भगवान बैठे थे. और वो गाना गाते मेरो अल्लाह मेरे भगवान, तो उसमें वो दिखाते हम लोगों को कि ह्यूमैनिटी, हमारी जो शख्सियत है उसमें हमारी ह्यूमैनिटी को शाइन करना है. अगर हम लोग जानवर बन गए एक दूसरे के खून के पीछे, तब तो हम हार गए, क्योंकि दुनिया हमें बांटना चाहती है. पर हिंदुइज्म इज द ओल्डेस्ट ऑफ ऑल रिलीजन्स,
क्योंकि वो कहती ना मंदिर में तेरे भगवान है ना तेरी पूजा में भगवान है, तेरे अंदर तेरा भगवान है। गीता का 12वां 13वां अध्याय हमें यही सिखाता है कि अपने अंदर जाओगे तो आपको भगवान मिलेंगे। वो आप में है, वो आपके साथ वाले आदमी में है, आपके साथ वाले कीड़े मकोड़े पौधे सब में है। तो आप जिस दिन वो बात समझ जाएंगे, हम लोग अलग नहीं है, वो इज्म है, इट्स अ वे ऑफ लाइफ नॉट अ रिलीजन। हिंदुइज्म इज सो प्योर क्योंकि वो कहती है डिवाइन डिवोशन कम्स व्हेन यू आर डिवोटेड टू ब्रीदिंग विद योरसेल्फ एंड इन यूनिसन विद गॉड दैट रिजाइड्स इन यू। देखो घट ही में हरि का निवास है रे, तूने बाहर तलाश अनेकों किए लेकिन खुद ही में प्यारे को भूल गए, वो तो करता पुकार हर सांस है रे। सो दैट इज द एसेंस ऑफ हिंदुइज्म कि देखो घट ही में हरि का निवास है। एंड दैट इज वाई द साड़ी इज सो नेचुरल कि उसमें मॉडेस्टी है, उसमें फ्लूइडिटी है, उसमें रोमांस है, सेंसुअलिटी है, एलिगेंस है एंड ठंडी भी है, गर्मी में आपको पसीना भी कम आता है पहन के। तो वही लव है। लव में जब आप रूल्स देते हैं कि नहीं उसको मैं नहीं लव करूंगा, इस इंसान को नहीं करूंगा क्योंकि वो अलग पूछता है, वो अलग लैंग्वेज बोलता है, वो अलग ढंग से घर रखता है, तो आपने लव क्या करा? वो कहते हैं ईश्वर अल्लाह तेरे जहां में नफरत क्यों है, जंग है क्यों? तेरा दिल तो इतना बड़ा है, इंसान का दिल तंग है क्यों? गूंज रही है प्यार की चीखे, उनके दुखड़े कौन सुने इंसान। फिर एक और लाइन में भूल रहा हूं, उसके बाद वो कहते हैं कि इंसान के ताले में जंग लग गया है कि उसका हार्ट बंद हो गया है और चाबी गुम गई है। कि हम लोग भूल गए कि हमारे दिल में कोई ताला नहीं था, कि भगवान का दिल इतना बड़ा है तो हमारे क्यों इतने छोटे हो गए। तो यू नो एज लेडीज हु वेयर साड़ीज, आई वॉन्ट यू टू बी द चैंपियंस हु टेक इंडिया टू दैट प्लेस अगेन दैट द वर्ल्ड वॉचेस। एक बहुत फेमस अमेरिकन पोएट थे मार्क ट्वेन, उनसे बड़ा कोई अमेरिकन पोएट नहीं है। मार्क ट्वेन जब उन्होंने किताबें अपनी पहली लिखी, इंडियंस को वो बोलते थे कि जानवर से नीचे है, क्योंकि हम लोग हिंदू थे उनको, हम लोग क्योंकि क्रिश्चियन जूश और मुस्लिम नहीं थे, वो हमें हम अपने से घटिया मानते थे क्योंकि एब्राहमिक रिलीजन हिंदू क्रिश्चियनिटी जूडिज्म एंड इस्लाम, ये तीन रिलीजन एब्राहम की हैं, ये मूसा से आई हैं। तो हम लोग तो अलग, हम लोग तो दुनिया से आए हैं ना, तो वो लोग उन लोगों को हम बंदर लगते थे। पर वो फिर इंडिया पहुंचे और उन्होंने किताब लिखी माई जर्नी अक्रॉस द इक्वेटर। तो वो हिंदुस्तान से शुरू करके जहां जहां बुद्धा गए उन कंट्रीज पे गए, और जब वो वापस आए अमेरिका में, उन्होंने जिन लोगों को वो जानवर से नीचा मानते थे उनके बारे में लिखा दैट इंडिया इज द मदर ऑफ ऑल सिविलाइजेशन, द ग्रैंड मदर ऑफ ऑल लैंग्वेज, द ग्रेट ग्रैंड मदर ऑफ ऑल ट्रेडिशंस। इफ देयर इज अ मिलियनेयर इन द वर्ल्ड एज फार एज रिलीजन गो, इट इज इंडिया एंड इंडिया ओनली। इंडिया को मिलियनेयर बोला रिलीजन का, कि वहां पे हर किस्म की रिलीजन है, कोई सांप को पूछता है, कोई बंदर को पूछता है, कोई हाथी को पूछता है, कोई अपने अंदर में पूछता है सर, और कोई ईसाई है, कोई मुसलमान है, कोई सिख है, तो सर सारे मिलते हैं लोग वहां पे और सब हंस हंस के एक दूसरे की पूजा करते हैं। तो वो हिंदुस्तान था जिनको रोमांस हुआ, अब वो हिंदुस्तान गायब हो रहा है और मुल्कों की तरह बन रहा है जहाँ पे एक रिलीजन एक लैंग्वेज में वो खुश होते हैं। हमारी खूबी है कि साड़ियों के 500 स्टाइल है, उतने ही स्टाइलों में लोग उनको बांधते हैं, कोई उल्टा पल्लू, कोई सीधा पल्लू, कोई पल्लू कोई लंबा कोई छोटा, किसी की बदन इतनी बड़ी है कि वो वैसे ही छोटा हो जाता है, किसी की बदन इतनी पतली है कि वो और हैंग करता है। बट दैट इज द ब्यूटी ऑफ आवर रिलीजन कि कोई अक्षय पात्र है हमारे में लव का, तो वो अक्षय पात्र हमें नहीं खोना है। कृष्णा ने क्या बोला है कि ना कृष्णा डजंट कॉल यू टेल यू टू बी हिंदू, कृष्णा टेल्स यू टू बी अबव कॉन्शियसनेस ऑफ द डिविजन्स ऑफ लाइफ। ये कोई मेरे को लिख रहा है कि यू आर द बेस्ट सुवीर, ऑफकोर्स ममता है, ममता जी एंड रेणु जी, तो आई ओ माई अराइवल हियर टू योर ग्रुप बिकॉज ऑफ देम। ममता She is the angel that I know. I don't know her very well, only for under a year. But Mamta ne mujhe jab apni kahani sunai, bataya ki Suvir, would you be willing to be an organ donor? I said, main America mein to register hu, India mein bhi register karunga. Phir usne mujhe bataya ki usne apne pitaji ko kidney di apni ek. I am so proud of her. The way she lives her life. Usse seekhiye. Mere ko usne phone kara usne kisi aur baat ke upar. Maine kaha Mamta, tum itni sundar lag rahi ho. कहती सुबीर मैं हर रोज उठ के आई वॉन्ट टू गेट रेडी कि मेरे बच्चे और मेरे दोस्त ये ना सोचे कि हम लोग घर पे बैठे तो मातम बनाने का टाइम है। तो हर रोज सुबह उठ के सज धज के बनी ठनी राधा बन के
जो कृष्ण जी को खूब रचाएगी वैसे तैयार होती है. तो यू नो दैट इज व्हाट वी हैव टू लर्न कि लाइफ में हर मोमेंट हमें शाइन करना, वेदर इट्स विद अ साड़ी ऑन और वी आर नेकेड. भगवान तो हमें एक दोनों तरह देखते हैं, बट द रियलिटी इज व्हाट वी शो द वर्ल्ड हैज टू बी आवर बेस्ट बिहेवियर, बेस्ट फॉर्म, बेस्ट फूड, बेस्ट लाइफस्टाइल, बेस्ट लव. एंड द डे वी डू दैट वी डोंट हैव टू वरी अबाउट भगवान, बिकॉज़ देन भगवान हमारे अंदर से बाहर हमारे जितने कार्य हैं उनमें आ रहे हैं. तो गीता का ग्रेटेस्ट सार है कि आपको कर्म योगी बनना है, कि आपके एक्शंस में आपको भगवान का रूप दिखाना है. जो भगवान करेंगे आप करेंगे, भगवान जैसे फॉरगिव करेंगे आपको फॉरगिव करना है, भगवान जैसे सबको प्यार करेंगे आपको वो सीखना है, भगवान जैसे अपने आप को हमेशा तैयार रखेंगे एक्सेप्ट करने के लिए और देने के लिए आपको वो करना है. तो इफ रेणु जी एंड ममता जी कैन टीच अस समथिंग, इट इज टू बी लविंग बियॉन्ड मेजर. मैं हरिद्वार जा रहा था, चीज नहीं, मैं तुम्हें जो चाहिए करूंगी. मेरे को माइक दे दी कि तुम, मैंने तंग कराया सर ममता, मैंने आपके लिए एक चीज टेप करी थी 2 महीने पहले और बोला था उसको शेयर मत करिएगा, अब मैं एक नई चीज टेप करना चाहता हूँ. चीज सेट करो, क्वेश्चन ही नहीं करा. बिकॉज यू नो वी हैव टू अंडरस्टैंड जो दूसरा है उसमें उसकी डिविनिटी है, उसमें भगवान का अपना रूप है. हमें लर्न करना है कि भगवान अगर वो रूप हमें दिखा रहे हैं उसमें कुछ मान्यता तो होगी कि भगवान का वो रूप हमें दिख रहा है, तो उसे हमें एक्सेप्ट करना है. टॉलरेट नहीं, एक्सेप्ट. जिस दिन हम एक दूसरे को एक्सेप्ट करते हैं वो दिन हम बियॉन्ड ह्यूमन हम गॉड के साथ एक बन जाते हैं. एक्सेप्टेंस मीन्स टू एम्ब्रेस द अदर इन द एंटायरिटी, नॉट कि क्योंकि वो मेरी तरह है, मेरी तरह साड़ी पहनता है. जो मिनी स्कर्ट पहन के आपके पास आए आपको उसको ओपन आर्म से पहले हक करना है, उसको स्वादिष्ट खाना बना के खिलाना है, उसके साथ उसकी तरीके सीखने हैं. फिर जब वो आपको देखेंगी साड़ी पहने हुए, हंसते हुए, एक्सेप्ट करते हुए, वो खुद सीख लेंगी साड़ी पहनना. पर अगर आप उनको भाषण दे के साड़ी पहनवाना चाहते हो कभी नहीं पहनेंगे. पहले तो आपको उनको प्यार देना है, उनको एक्सेप्ट करना है और उनसे उनकी चीजें सीखनी है. फिर उनको आप जब इतना प्यार देंगे ओपन विदाउट विदाउट डिक्टेट, विदाउट सेइंग कि ये अगर आप करोगे तब मैं आपकी दोस्त बनूंगी, तो वो खुद ही रो के आपके पास आएंगे कि आप तो इतनी बढ़िया चीज है, ह्यूमनी चीज, भगवान जैसी, कि मैं आपका सारा कुछ, सारा रूप आधार पर मैं अपना वैसा बनाना चाहती हूँ. तो वो आपको सीखना, वो प्यार कैसे देंगी. एक लेडी है ऐनक पहनी हुई विद द येलो साड़ी जो शोल्डर से ऊपर गिरती रहती है, वो कौन है? ढूंढते हो सुमित आपके लिए. कंचन, कंचन जी, she's been flirting with me through her glasses. मैं इनको टीज कर रहा हूँ. But कंचन जी, you are smiling. Did I say something wrong? No, she's basically a smiley lady. सुमित, लगा मैंने कुछ उनको तंग करा कुछ कह के. एंड अर्चना जी तो बिल्कुल अटेंशन नहीं पे कर रही, उनके पीछे भी कोई उनसे बात कर रहा है. अर्चना जी, यू विल गेट -20 फॉर योर क्लास. So I'm looking at what everybody, from Deepa to everyone, you're such a religious speaker. Dekhiye, Shashi Tharoor was opening a foundation on Hinduism and he wrote a book, Why I'm a Hindu, and uske baad ek aur likhiye, I'm a proud Hindu. Hinduism is not about ritual. Hinduism is not about dogma. Dogma kisko kehte hai? Dogma is ghanti bajana, bhajan karna, माथे टेकना भगवान के सामने. हिंदुइज्म ये सब नहीं लिखा. हमारे जो सबसे पुराने ग्रंथ है वेदों में कुछ लिखा ही नहीं है. वो हमें सिखाते हैं कि इंसान कैसे बनना है. जिस दिन हम इंसान बनेंगे हम भगवान बनेंगे. इंसानियत किसको कहा जाता है? जो आदमी औरों के लिए उसी प्यार से करता है जो वो अपनों के लिए करना चाहता है. जो और किसको कहते हैं? जो दूसरा होता है, अपने बच्चों के लिए, अपने कौम के लिए, अपने माँ बाप के लिए, अपने ससुराल वालों के, तो सब करने को तैयार होते हैं. पर जो अपने से हट के दूसरों के लिए करता है और भी प्यार से और भी सलीकत से, वो आदमी इंसान बनता है. वो आदमी जब इंसान बनता है वो भगवान से एक बनता है. इसको बुल्ले शाह, कबीर, रहीम, मीरा, इन सब ने यही बात तो हमें सिखाई है कि आपको अपनों से हट के जब दूसरे से आप उनमें आप मगन हो गए, उनमें आपने खूबसूरती देख ली, उनमें आपने भगवान का रूप देख लिया, तो आपको टॉलरेंस तो आती है, एक्सेप्टेंस तो आती है, बट यू बिकम वन विद गॉड. दैट इज लाली मेरे लाल की जित देखू तित लाल, लाली देखन मैं चला मैं भी हो गई लाल. तो ये सब हम दोहे सुन तो लेते पर उन पे हम एक्ट नहीं करते.
क्योंकि जब हम कबीर की जिंदगी जीने लग जाएंगे तो हम अपने से हटकर अपने अंदर भगवान के साथ एक बन जाते हैं. सो दैट इज द एसेंस ऑफ हिंदुइज्म. दैट इज द रीजन यू आर वेयरिंग साड़ीज, नॉट बिकॉज यू आर इंडियन एंड यू आर हिंदू, बिकॉज यू आर पार्ट ऑफ हिंदुस्तान, दैट कल्चर ऑन द इंडस रिवर विच इज ओल्डर देन एनी इन सिविलाइजेशन. मोहेंजोदारो एंड हरप्पा, उससे कोई ओल्डर है ही नहीं सिविलाइजेशन. वहां की क्या खूबी थी कि वो वैदिक लाइफस्टाइल था. वेदांता किसे कहते हैं? जब आप अपने से हटकर अपने अंदर चले जाते हैं, जब आप क्वेश्चंस बाहर नहीं ढूंढते पर अपने अंदर सोचते हैं कि वो इंसान कुर्ता पजामा सलवार कमीज उर्दू अरबी फारसी जोरोस्ट्रियन वो यहूदी वो क्यों ऐसे सोचता है? क्योंकि वो भी तो एक इंडिविजुअल है जिसको आपकी जितना ही रिस्पेक्ट है अपना इंडिविजुअलिटी करने का. जब आप वो सोचने लग जाएंगे आप वेदांतिक हरप्पन मोहेंजोदारो के हिंदू बन जाएंगे, क्योंकि उन लोगों ने कभी दूसरे को अलग समझा ही नहीं. हमारी हिंदुइज्म में लिखा है कि कीड़े मकोड़े नास्तिक आस्तिक सब एक हैं. तो वो हम झिलमिल झिलमिल हम एक तारे के, एक तारे में तो एक शाइन है, बट जब हम बिखरे बिखरे तारे झिलमिल एक साथ झिलमिल हो जाते हैं तो हम एक सेलेस्टियल रूप बन जाते हैं भगवान का, जो ऑल परवेसिव, जो हर जगह शाइन करता है. एक तारा तो एक ही चमक दे सकता है, बट अ कॉन्स्टेलेशन ऑफ स्टार्स, मिलियन स्टार्स टुगेदर शिमरिंग इंडिपेंडेंटली, व्हेन दे कम टुगेदर, वो तो एक फायरवर्क्स ऑफ 4th ऑफ जुलाई और 15 अगस्त एंड इंडिपेंडेंस ऑफ इजराइल सब बन जाता है एक साथ. तो हमें वो, दैट इज वेयर वी हैव टू अचीव टू बी, कि हम लोग इतने बड़े बन जाए अपने से कि हमें दुनिया देख के बोले वाओ, वी हैव टू लर्न फ्रॉम इंडिया हाउ टू शाइन इन द फेस ऑफ एडवर्सिटी, इन द फेस ऑफ चैलेंज, इन द फेस ऑफ कम्युनल स्ट्राइफ. इंडिया ओनली शाइन्स, इंडिया नेवर फेल्स. That is the India your sadis have to give a new route to. ये अर्नब जी कौन है? Mrs. Garg. Mrs. Garg को तो कुछ टाइम ही नहीं हमारे लिए, वो बिजी हैं बहुत. Now she's smiling. Welcome, Mrs. Garg. You muted yourself. I can't hear Mrs. Garg. Oh, actually, what I have done is I have muted everybody because there's lots of sound comes from everybody's home. No, you're very smart. Thank you for doing that. The session after you are finished a little bit, but for the last 15-20 minutes, we'll have an open floor so people can ask you questions. Do me a favor. Yeah. Let's open it and we'll open one by one. Yeah. Let's take a question and I'll answer. And that will be the most organic way of continuing this. Absolutely. So what I'll do is I will just ask everybody to raise hands. And Perfect. So आप बोल रहे हैं ना, यहाँ से लग रहा है जैसे हम बोल रहे हैं, because I've been doing Vedas, Upanishad and Bhagavad Gita for the last 27 years. जो रोज हम लेक्चर सीरीज कर रहे हैं, जो टॉक्स कंडक्ट कर रहे हैं, करते ना, yes. यही कर रहे हैं. किम्यानंद, विवेकानंद. So this is our journey and you are ek aur moti pir gaya usi mala mein, and I'm highly thankful to Renu ji and Mamta for getting and Mohit for getting you here. So I'm going to open the session and I need to be seeing Srajna Vannadi. Will you help me if you can see anybody who wishes to talk? I'd like to speak. Bhabhi. Yeah. Thank you. Suveer, we totally agree with you what you're saying, and we actually all of us loved it because we were trying to follow the same thing. Aur hamara jo ye saari ka muhim bhi hai, it is not because we wanted to look beautiful, it was basically reviving the culture. I tease you, I was teasing. Mrs. Archana ji, I'll tell you, when Renu ji told me that you were the group that's promoting saaris, yeah, I was in shock, because abhi I'll show you something. आप लोगों के हाथ दिख रहे हैं हमें, हम थोड़ी देर में लेते हैं. नीता जी आपका दिख रहा है, अल्पना आई कैन सी योर्स एज वेल, सो गिव अस सम टाइम एंड वी आर गोइंग टू टेक, वी आर गोइंग टू टेक क्वेश्चंस. मेरी कॉफी टेबल पे बुक पे अमेरिका में भी ये बुक पड़ी है, यहाँ पे भी पड़ी है. आए मेरे को कोई औरत लेडी साड़ी दिखाएंगी, द पुरानी वोवन साड़ीज, मोस्ट ऑफ द टाइम आई कैन टेल कि ये पैठनी है, ये बलूचरी है, ये टंग आयल है, मेरे को ये कासा वो कड़ा है, मेरे को सारी पता चल जाती है. आई लव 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 साड़ी. बेसिकली यू आर एन आर्टिस्ट, चाहे वो फूड हो, चाहे वो फोटोज हो, चाहे वो बात करना हो, यू आर एन आर्टिस्ट. और आई एम अ ह्यूमन बीइंग, आई एम अ ह्यूमन बीइंग, अ ह्यूमन बीइंग लिव्स.
A human being who has eyes wide open, who has ears that listen, who has a heart that throbs, who has a soul that hurts, can never hate and can never not find beauty in something. Because if you want to be found beautiful, you have to see beauty in the other. The yes. I am beautiful, but that one isn't, is the last day you are beautiful to anybody. Because only when you can see beauty in another, can another see beauty in you. The tali do haathon se bachta. So jab tak there are four people who are waiting to ask. So I'm inviting the first speaker. And this is Neeta, Alpana Huda. Alpana, I'm unmuting you. Alpana, go ahead, please. Hi, everyone. Namaste. Namaste. Surbeen ji, aaj aapse milkar mujhe bahut bahut khushi. Par aapne to saari pehni nahi, madam. Yes, yes. Maine saari pehni hui hai. Kaisi saari hai? Ye different saari hai. हाँ नहीं, हम डिफरेंट साड़ियों को नहीं, ये तो वो क्या जो बैनियन थी, कौन सी दुकान है आजकल फैंसी? नहीं मैडम, सर मैंने साड़ी पहनी है, जस्ट सी, आई एम वेयरिंग साड़ी सर. व्हाट काइंड? इट्स अ मॉडर्न साड़ी सर. नहीं मॉडर्न नहीं चाहिए ना, वी वांट ओल्ड. इनको साइलेंस कर दीजिए प्लीज. प्लीज सर, आप ऐसे छेड़ के लोगों को साइलेंस मत करवाइए सुबीर. नो, प्लीज प्लीज, आई वांट टू हियर हर क्वेश्चन. यस सर, मुझे जो आप हैं अभी, एक तो आप मल्टी टैलेंटेड पर्सनालिटी हैं, मेरा गला थोड़ा खराब है तो बेयर करना पड़ेगा. आई थॉट यू वर ट्राइंग टू साउंड सेक्सी, आजकल तो लेडी जानबूझ के ये करती हैं. ओह दैट्स लवली देन, थैंक यू. एंड सेकंडली सर, आपने जो सुरवीन जी अभी आपका जो रिलीजियस साइड मैंने देखा है, इट टच्ड मी अ लॉट, आई लव्ड इट. Thank you so much. Thank you. Alpana, did you have a question or you just had a comment to make? I just want to comment him. All right. I love you. Thank you. Sorry, I've unmuted you. And I'm going to the next speaker. Neeta. Neeta Bhabhi. Neeta Rodgi. Namaskar. Yes. Thank you. Hello, everyone. And hello, Suveer. पहले पल्लू दिखाइए नीता भाभी खड़े होके. First I'm going to excuse myself. I'm not wearing a sari. मेरे को दिख गया था. Very naughty, very naughty. I'm पहले excuse कर रही हूँ और तुम मेरे को अब excuse कर दोगे क्योंकि मेरे को तुम आंटी बोलोगे क्योंकि you know अंकुर रोहतगी. ओह बहुत बढ़िया तरह से. हाँ तो वो मेरा बेटा है. आंटी आपने और अंकुर और मैंने और हमारी दोस्त साधिका और रचना, हमने स्कूल में कैफेटेरिया चलाई थी 8th ग्रेड पे. आपके घर से खाना था, मेरे घर के खाना, हम उसको बेच के पैसा चैरिटी पे देते थे. Yes, I know that. और आप कायस खान हैं, आप तो कायस हैं, नहीं बनिया हैं, बनिया हैं. No, he's a wonderful boy. आज जब मैंने उसको बताया कि Suvi, do you know, because Ankur is also not too much into cooking and he's also a chef and everything, I can say. तो जब मैंने उसको बोला कि you are coming as a speaker, he said okay, you mention. And he was my classmate in modern school. He's a wonderful boy. I know him. Thank you so much. He's a very special. And now I must say you are a wonderful boy. And I'm so impressed. You are so versatile at this age. And I mean, I'm amazed. Aunty, जवान नहीं है. अगर आप उसकी मदर है, तब मेरे को आपकी एज भी पता है. ना आप जवान है ना मैं. जब मेरी मदर मेरी उम्र की थी, मैं उनको बुढ़ी कहता था. बिल्कुल शेफ से हटके हैं. When he understands the pulse of the world, when they know where they are living, what the situation around them is, what the minions living around them are, tab aap chief ho sakte hain. If you are just living in a cocoon, tab aap chef to hain, but you are a robot. A good chef has to be one with the planet. They have to understand the world. When you understand the world, you can understand how to eat, how to taste, how to serve the people. Otherwise, aap apne ego se cook kar rahe hain, apne tarike se. और दूसरा आदमी या तो खा ले या चले जाए, तो वो अहंक बस जोकरों को होता है. A realist has to first respect all the people and understand मेरे को 500 किस्म के खाने बनाने हैं,
अगर मेरे को 500 किस्म के लोगों को खुश करना है, तो उस खुशी के लिए, उस एडवेंचर के लिए आपको पहले तो इंसानियत सीखनी होती है, फिर अपना ट्रेड. सो यू हैव टू बी अ ह्यूमन बीइंग बिफोर यू आर एनीथिंग एल्स. बट आंटी प्लीज गिव अंकुर माय लव. Okay, she's mute at the moment. Yeah. So Suvir, we are seeing so many facets of you. It's uncanny, you know. It's actually, and I can see most women swooning. And women love it when you say that we are all younger than you. Yes, they are. They are much younger. You can be 100 and you be younger than me. मैं तो जब 2 साल का था, 3 साल का था, मेरी माँ मुझे कहती हैं, मैं मेरी चाचियाँ को रोटी बेलना सिखाता था, कहता था कि आपकी सास खुश नहीं होंगी. ये कजन चाचियाँ थी, तो मैं उनको कह, मेरी दादी की बहनों की बहुएं, तो मैं उनको कहता था कि आपको निम्मो मौसी या ये मौसी आपको मुंह दिखाई पे 0 देंगी. मैं मुंह दिखाई के टाइम पे उनको रोटी बेलना गाना गवाना सिखाता था, तो मेरे को ना खुद आता था, पर मैं उनकी मेरे को चिंता रहती थी कि इनकी मुंह दिखाई पे इनको 1 रुपया ना मिल जाए गलती से. तो आपको हमेशा लेडीज की, औरतों की, लड़कियों की चिंता रही है ना सुबह, क्योंकि मैं उनसे आया हूँ. जिस आदमी को औरतों की चिंता नहीं है वो जानवर किसी भी धुतकारा हुआ आदमी है, क्योंकि वी कम फ्रॉम अ वुमन, वी मैरी अ वुमन, वी ब्रिंग चिल्ड्रन इनटू दिस वर्ल्ड विद अ वुमन. टिल वी रिस्पेक्ट वुमन एंड अंडरस्टैंड देम एंड सेलिब्रेट देम, वी आर मॉन्स्टर्स नॉट ह्यूमन बीइंग्स. वंडरफुल. अगर हम फिजिकली, अगर हम एक मीटिंग में होते हैं, आपको स्टैंडिंग ओवेशन मिलता. नो, आई डोंट नीड दैट. प्लीज, व्हाट आई नीड फ्रॉम यू ऑल इज टू लेक्चर योर बॉयज, वेदर दे आर योर सन्स और ग्रैंडचिल्ड्रन और ग्रेट ग्रैंडचिल्ड्रन, that you buffoons, you come from us, you get your inspiration from us, you get your children from us, and you get your brains from us. If you don't have respect for us and other women like us, then you are a monster and a kalank to my name. We need in India a revolution taught by mothers to their sons to make India a safe place for women. And it begins with each one of you going back after this conversation and telling your children at dinner tonight, that boys, I hope you're not CT maroing at girls. You're not looking at them like an object. Purani zamane Hindustan mein kya cheez pehli sikhai thi dunya ko? Hamari aurte jo saadiyan pehnti thi bina blouse ke pehnti thi, aur uska jo niche ka part hota wo dhoti ki tarah bandha tha. Wo aurte kaam karti thi. Unke paas time nahi tha ki wo apne badan ko dhakein. Indian women were safe. Jab wahan se British, Dutch, Arabs hum logo ko lootne aaye hain, तब ब्लाउज का ट्रेडिशन और पेटीकोट का ट्रेडिशन बना है. पर हिंदुस्तान में आदमी की जरूरत नहीं होती थी कि औरत को ऑब्जेक्ट की तरह देखे. अगर वो औरत को नंगा भी देखता था, उसको अपनी माँ, अपनी बहन, अपनी बेटी, अपनी दोस्त, अपनी नेबर दिखती थी, तो उनकी जरूरत नहीं होती थी कि उसको सेक्सुअली या उसको ऑब्जेक्टिफाई करे. तो प्लीज, एज मदर्स, एज सिटीजंस ऑफ दिस वर्ल्ड, टीच मेन टू बी दैट. व्हाई शुड दे लुक एट अ वुमन कुत्ते की तरह, उनका थूक निकलता है, वो तो बदतमीजी की हद होती है. दैट्स नॉट व्हाट अ वुमन आर फॉर. बारिश तो आई गई. वर्षा गोयल, यस वर्षा जी, यू आर अनम्यूटेड. यस वर्षा, गो अहेड प्लीज. ओके, हाय वर्षा जी, शी इज नॉट अनम्यूटेड. She is unmuted. We just heard her, right? But she's also not wearing a saree. जिस तरह उन्हें अपना बदन ढका हुआ है, कुछ तो पा रही है. समझ आ जाती है ना सुबह, समझ आ जाती है. आपसे मैं झूठ नहीं बोलूंगी. साड़ी पहनी है. नहीं नहीं, मैं झूठ नहीं बोलूंगी. वो आप सबकी खिंचाई कर रहे थे, तो मैंने जल्दी से दुपट्टा कैरी किया. मैंने बोला ना, दुपट्टा कैरी उसमें. अगेन, बी प्राउड. यू हैव टू बी ऑनेस्ट. आप अगर नाइटी पहनी हुई, नाइटी पहन के बात करिए, क्या जाता है. नहीं नहीं, तो फिर मैंने सोचा कि सुवीर जी को, पहली बात तो सुवीर जी की मुझे लगा कि आप परफेक्ट चॉइस हैं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की ब्रांड एम्बेसडर की. बस मेरे को आपसे एक क्वेश्चन ये पूछना था कि क्या कभी आपको ऐसा नहीं लगता कि आपने जो विचार हमारे से शेयर किए, हिंदू मुस्लिम गंगा जमनी संस्कृति के, जो मुझे बहुत दिल को छुए, वो हमारी पार्लियामेंट में आपको रखने चाहिए एक बारी. मुझे लगता है कि हमारे अगर मिनिस्टर सुन लें, तो मुझे लगता है कि शायद हमारी 50% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी. बट यू नो वर्षा जी, यू लेडीज हैव डन सच एन अमेजिंग जॉब विद द साड़ी. लेट्स द 50 ऑफ यू टुडे एंड आई जॉइन टुगेदर एंड क्रिएट अ गंगा जमुना पार्टी. बिल्कुल, वी शुड हैव अ गुड पार्टी टुडे इन इंडिया. नाउ लेफ्ट ना राइट, वी वांट टू, वी शुड टेक बैक आवर इंडिया, टीच आवर यंगस्टर्स अबाउट द धोती, द साड़ी, द ह्यूमैनिटी, द डिग्निटी दैट हिंदुइज्म टीचेस द प्लैनेट. And yes. I am game. मैंने अपनी मम्मी को 3-4 दिन पहले बोला,
I said, Ma, I would love to go to politics because our old politicians from Patel to Sarojini Naidu to Gandhi to Nehru to Jinnah in Pakistan, they were people bigger than themselves. वो दुनिया को अपने से हटकर सोचते थे. आजकल के सब चोर हैं, उनको अपने बैंकों को रईस बनाना, whether the Gandhi or the Modi or the anybody, they're all enriching their banks. हम लोगों का मजाक उड़ाया हुआ है. So if there's 250 ladies unite, let's start the Sari party and let's just take this to the planet. And next election, we'll all run for seats. Let's do it. तो सुबीर जी, जब आप पॉलिटिक्स ज्वाइन करोगे तो मेरा वोट तो पक्का है और आपके लिए नारे भी लगाने पक्का होंगे. नहीं नहीं, पर मैं आई वांट यू ऑल टू रन फॉर पॉलिटिक्स. मैं आप लोगों के नारे मैं लिखूंगा. आप लोग रन करिए एंड आई विल बी योर चैंपियन. वी नीड वुमेन इन पावर. आई मस्ट टेल यू, द डे वी हैव मोर वुमेन अक्रॉस द वर्ल्ड इन पावर विल बी द डे वी आर फाइटिंग लेस वॉर्स. बिकॉज वुमेन नो हाउ टू मेक ब्रिजेस. औरत माँ है, उसको जब खून टपकता है किसी का, उसकी अंदर की ममता निकल आती है. ममत वो क्या कहते हैं जो, यू नो, द मदरहुड, द ममत को क्या कहते हैं उसका. मैंने 27 साल में हिंदी नहीं बोली तो मेरे को माफ करिएगा, पर वो अंदर की जो मटर्नल इंस्टिंक्ट्स हैं वो निकल आते हैं. एंड यू विल बी बेटर लीडर्स देन एनी मैन कैन एवर ड्रीम टू बी. सो प्लीज लेट्स इनकरेज आवर डॉटर्स, आवर सिस्टर्स, आवर ग्रैंड डॉटर्स टू रन फॉर पॉलिटिक्स एंड बिकम द लीडर्स ऑफ टुमारो. आई थिंक दैट्स द थिंग वी शुड स्ट्राइव फॉर. All right. Thank you, Vaisha, so much. And Subir, thank you for so eloquently putting things, you know. And I had the next caller who you, that's Kanchan, who you were saying. Kanchan? Yeah. You took the dupatta bhi gira diya. Ye Farida Khanam ki tarah. Farida Khanam, jinhone gana gaya tha, aaj jaane ki zidda karo, unka pallu kabhi upar hi nahi rehta tha. Aaj. आज हमारा सर ध्यान सिर्फ आप में है. हमारा पल्ला कहाँ है, गाउन कहाँ है, हमारी आंखें किसको देख रही हैं, आप सोच भी नहीं सकते. यू आर अमेजिंग सर. आप, मैं तो बड़े बेमन से बैठी थी कि देवदीतीज ने ये किसको बुला लिया, लेकिन आज लग रहा है, आज मैं, हाँ रियली, मैंने नेट में गूगल में आपके बारे में पढ़ा भी. मैंने कहा अरे ये शेफ है, हमारे को सब कुछ आता है, क्या सुनेंगे हम इसे. हाँ क्या सिखाएगा, हम ही सिखा देंगे इसको. लेकिन वाह मजा आ गया सर सुन के. देवदीतीज जिंदाबाद, इंडिया साड़ी चैलेंज जिंदाबाद. तो रेणु जी को प्लीज थैंक यू करिए क्योंकि उन्होंने मेरा बहुत इंटरव्यू किया. थैंक यू रेणु जी, थैंक यू सो मच. सपना जी, वंदना जी, रेणु जी, मजा आ गया रियली. बड़ा अमेजिंग सेशन था. थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच. थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग. Kanchan and Subir, look at the kind of appreciation, look at the kind of applause you are bringing into the platform. But you are bringing it. Dekhiye, the world is an echo, Sapna ji, and hum log jo put out karte hain, wohi hume milta hai. Absolutely. So I'm getting an applause because you're willing to give it. So I can't take credit for it. The credit goes to you for being generous. So thank you, all of you. The credit goes actually to Renu ji. She's been speaking about you so highly. Hello, मेरे को तो डरा रही थी, मेरे को डांटती थी. ऐसे बोलोगे, ये करोगे क्या? मैं बोलूँगी, उनसे ज़्यादा tough कोई नहीं है. She will be the best Prime Minister of India. उनको हम लोग Renu ji for Prime Minister मैं कह रहा हूँ. आप जानते हैं ना कि वो मदर फिगर हैं, वो पूरे देवदीती की मदर फिगर हैं. She's one of the core people of देवदीती. She along. But she calls you the core figure. She's scared of you. She told me, मैंने उनको एक दिन गीता का 12वां अध्याय भेजा, कहती सपना जी को तुम प्लीज सुनाइए, सुनाना, वो तो पूरी एक्सपर्ट है ग्रंथों की. So she's very proud of you and she's very proud to be part of this. अब वंदना जी को छुपा दीजिए, प्लीज, नॉट अनदर क्वेश्चन फ्रॉम हर. No, I'm not asking you any questions, Subir. I have lots and lots to talk to you. I can go one-on-one with you. I'm muting Ashima. I've unmuted you. Please go ahead, dear. You've been wanting to talk. Ashima, can you hear me? Yes, speaking. हाँ जी बोलो Ashima. नमस्कार. नमस्कार जी. आपको वैसे मैंने, मेरी भी यही prediction थी कि आप chef हैं. मैं कॉपी पेन लेकर रेसिपीज के लिए बैठी थी, लेकिन मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि आपने जो टॉपिक बोला, मेरा बहुत फेवरेट टॉपिक है हिंदुइज्म. और मैं जब भी कभी इंडिया से बाहर जाती हूँ तो मैं बिंदी लगाती हूँ और वो पूछने आते हैं लोग कि व्हाई यू आर पुटिंग दिस. तो इसी तरह कभी साड़ी पहनो तो वो लोग कभी फोटो खिंचवाने भी आते हैं. हाँ, उनको तो बहुत अच्छा लगता है देखना. इंडियन कल्चर जो आप प्रमोट कर रहे हो दैट इज ट्रिमेंडस. बहुत बढ़िया लगा कि हमारे इंडियन कल्चर हमारा इंडिया से बाहर पूरे वर्ल्ड में जा रहा है. Hats off to you. Thank you so much. And hats off to you कि आप साड़ी पहन के बिंदी पहन के बाहर जाती हैं. That is our gratitude to you to do that. कि आप झिझकती नहीं है करने में. Thank you. Great. So now, thank you, Ashima. Thank you for your
comment rather than a question. It's a comment. And Suvir, I'm just trying to locate it where we can find some other people, because we as Vedities are known to start on time and we are known to end on time. So we have approximately 6 to 7 minutes. So if anybody else has a question or comment, I think I should get Renuji in. Renuji and Mamta. I think I should do that. Mamta, where are you? But dear? Since I started 10 minutes late, you can go 10 minutes forward. I won't be bothered. I joined in. One second, Mamta, I unmuted you. Go ahead, dear. Yeah. Hi, Suvir. Hello, stranger. I knew you'll be the best. Please sing a nice old song for me, for everyone. Main aap apni talash mein hu, mera koi rehnuma नहीं है, वो क्या दिखाएंगे राह मुझको, जिन्हें खुद अपना पता नहीं है, मैं आप अपनी तलाश में हूँ, ये तेरे मंदिर ये तेरे मस्जिद ये बुत परस्ती ये सजदागही इन्हीं में तेरे खुदा का घर है इन्हीं में तेरे खुदा का घर है तो इनमें मेरा खुदा नहीं है मैं आप अपनी तलाश में हूँ। Awesome, my God, what a powerhouse of talent you are, Suvir. मतलब हमें समझ नहीं आया। अच्छा आप हो क्या चीज़ है तुम हमें बताओ। अब बार-बार अध्याय गीता का मैं एक बात देता हूँ। अद्वेष्टा सर्वभूतानां मैत्रः करुण एव च निर्ममो निरहंकारः सम दुख सुख संतुष्ट ही संतुष्ट सततम योगी यतात्मा दृढ़ निश्चय मयि अर्पित मनो बुद्धि यो मद भक्त समे प्रिय तो इसमें अव्यक्त को भजते की जो धरते तुम्हारा ध्यान है इन योगियों में योग वेता क्षमाशील महान है ये उसका हिंदी का मतलब तो दिस इज द एसेंस ऑफ द गीता दैट बी फॉरगिविंग दैट इज ग्रेटनेस Not being angry, jealous, upset, hurt, ki exacting, ki usko mere jaisa hona chahiye, mere jaise poochna chahiye, mere jaise pehenne chahiye kapde, wo to ordinary hai. Be above that. Wow. Awesome. Just awesome. Achha, main ye janna chahti hu, abhi logon ke questions to main baad mein dungi, pehle apna pooch lu. Tum rehte kahan ho, karte kya ho, do you run a restaurant over there, you live in India. What exactly is your story? Are you married? Do you have children? Where's your family? So thank you for asking, Ms. Khandelwal. कितना बड़ा नाम है ना उसको मेरे को कांपता हूँ बोलते हुए भी. मैं around 18 months ago I came back to India. मुझे 7 concussions हुए. मैं November 2018 में अपने बाथरूम के सामने गिरा हुआ उठा around 7:30 बजे सुबह अमेरिका में. और जब मैं बाथरूम पे गया मेरे को लगा कुछ चिपका हुआ है मेरे मुंह पे. एक पन्ने ऑलमोस्ट आधे पन्ने के साइज का लाल रंग का पेपर मेरे मुंह से चिपका हुआ था और एक दांत अटका हुआ था सामने तो मैं रात को किसी टाइम पे मेरे को नहीं याद गिर गया दांत टूटा खून गिरा बहते हुए वो पेपर के जैसे बन गया तो मैं सुबह उठा तो मैंने ये देखा मैं इकलौता शेफ हूँ जो हार्वर्ड मेडिकल स्कूल की बोर्ड पे हूँ मैं डॉक्टर्स को सिखाता हूँ खाना कैसे बनाना है कि वो अपने पेशेंट्स को बेहतर तमीज खाने की सिखाए तो मेरे को मेडिसिन भी आती है मैं बचपने में या तो डॉक्टर बनना चाहता था या शेफ आर्टिस्ट बन गया शेफ तो मैंने डॉक्टर को फोन करा 8:30 बजे जब उनकी क्लिनिक खुल गई ऐसे डॉक्टर कैनिश में आई गेट माय ब्लड ड्रॉन मेरे को शायद विटामिन डी लेवल मेरी कम होगी मैं फेंट हो गया और ये दांत वांत टूटा ही सेड सब ठीक है मैंने कहा कहते यू आर थिंकिंग राइट विटामिन डी लेवल कम होगी तो मैं खून दे के आ गया 4 बजे टेस्ट आ गए वापस विटामिन डी लेवल बहुत कम थी तो हम लोग दोनों ने सोचा चलो विटामिन डी ले लूंगा ये नवंबर की बात थी जनवरी में एक और बारी गिर गया उस समय मैं कमरे के बीच में गिरा हुआ मिला तो रात को बाथरूम जाते उस बाथरूम पहुंचने से पहले गिर गया
तो फिर विटामिन डी लेवल देखे अभी भी कम था तो उसको फिर से इंक्रीज कर दिया। फिर मार्च में एक और बारी गिरा, फोन पे बात करते करते दोस्त के साथ मैं फेंट हो गया, तो मैंने फेंट करते करते उसने सुन लिया, तो उसने 911 जो वहां की इमरजेंसी सर्विसेज को बुलाया, वो लोग जब घर पहुंचे तब तक मैं फिर से होश आ गए। तो इस समय पता चल गया कुछ गलत होगा, पर डॉक्टर के पास जा भी नहीं पाया देखने के क्या गलत है। अगले दिन मेरे को स्ट्रोक हो गया, उस स्ट्रोक से मैं स्पीच मेरी चले गई, मेरे को 3 महीने कुछ भी नहीं कर पाया मैं। और से मैंने 72 pounds मतलब तकरीबन 35 kilo वेट लूज करा, और 4 और फॉल्स हो गई उन बीच में, और उसमें मैं अंधा हो गया, मेरे को दिखाई नहीं देता था, ना सुन पाता था ना बोल पाता था। और डॉक्टर ने मेरी मदर को और मेरे लाइफ, मैं गे हूँ तो सॉरी टू टेल यू दैट, बट माई पेरेंट्स हैव नोन इट फॉरएवर, वो लोग मेरे को कभी नहीं बोलते कि कोई शर्म की बात है, वो मैं हूँ। तो मेरे पार्टनर का नाम चार्ली, हम लोग 17 साल से एक साथ हैं। तो मेरी मदर ने और चार्ली ने डिसाइड करा कि मेरे को, डॉक्टर ने कहा इनके 4 हफ्ते या 5 हफ्ते जिएंगे, तो आप इनको हॉस्पिस पे रख दीजिए जहाँ पे बस आखिरी दिन इनके ठीक जाए। तो चार्ली ने और मम्मी ने सोचा इंडिया ले आएंगे, इंडिया ले आए वो मुझे, और तब से अब 18 महीने हो गए मैं नॉर्मल। तो देखिए हिंदुस्तान के कमाल, एंड तो दैट्स द रीजन, वहां पे सब कुछ बेच दिया, घर फार्म बिजनेस सब कुछ छोड़ के मैं वापस हिंदुस्तान आ गया हूँ। एंड यहाँ पे मैंने रेस्टोरेंट खोला है गुड़गांव में। और जब मैं रिकवर हो रहा था यहाँ पे, जब डॉक्टर रूपा सलवान मैक्स में है, वो और मेरे डॉक्टर अमेरिका में न्यूयॉर्क में एक दूसरे साथ साथ मेरा ध्यान रखते थे, मैं हर 2 महीने वापस जाता था दिखाने के लिए डॉक्टरों को वहां पे यहाँ पे। तो उन्होंने यही बोला कि इसको जो करना है करने दो, ये मिरेकल है, अगर ये वापस जिंदा हो गया इसको मिरेकल है, जो करना चाहता है करने दीजिए। तो हिम्मत थी नहीं, पर मैं हर रोज कुकिंग करता था, उसका खाना लेके फिर हम बांटते थे लोगों में, और फिर मैंने बीमारी में कोई हाथ पकड़ के लोगों के कुकिंग हर रोज करी, कुकिंग मेरी अब पैशन है। पर इंडिया में रह के फिर मैंने ये किताब लिखी, इस किताब ये दिस जर्नी, जब मैं लीगली ब्लाइंड था मुझे 1 आंख से 3 फुट दिखता था, दूसरी आंख से कुछ नहीं दिखता था, तो मैं अपने आईफोन से फोटोग्राफ खींचता था कि मैं देख लूं कहां पे हूं मैं, क्योंकि मेरे को दिखता नहीं था, पर आईफोन पे मैं ऐसे आग करके देख लेता था। तो ये किताब है वो कहानियां जो फोटोग्राफ्स ली, जिनको मैंने देखा उनके बारे में मैंने कुछ लिखा, जो एक आदमी जिसको जीना नहीं था उसकी कहानियां, कि उसकी सोच में क्या आता था इन इमेजेस को देख के। तो दोज आर द स्टोरीज। अब मैं इंडिया में हूँ और मैंने सोचा अगर इंडिया ने मेरे को नई जिंदगी दी है तो मैं इंडिया को ओ करता हूँ कि मैं यहीं पे रह के अब कुछ यहीं पे अपनी जिंदगी फिर से बसाऊं। तो अगर आप लोग मुझे प्यार देंगे मैं यहीं पे रहूंगा, मैं वापस नहीं जाऊंगा कहीं पे। Standing, you deserve standing ovation throughout for your journey of resilience, for your bouncing back to life. You deserve it, Suveer, and may God bless you. हम सब देवदीति की तरफ से तुम्हें बहुत दुआएं, तुम्हें बहुत आशीर्वाद। May you succeed, may you rise and rise. और अब आपके vision का क्या situation है? Is it back to normal? My vision came back to normal almost 7 months ago. But the last 2 months now I have cataract in my eyes. At 46 I have cataracts, so now again I can't see. I can see a couple of feet but not more. But जैसे ये lockdown खत्म होगा मैं फिर से आँखों को ठीक कराऊँगा। So you're a special child. You're God's special one. You're all God's special children. Yeah. All of us. Absolutely. Okay. Now we have exactly 2 to 3 minutes more. Anybody wishes to put any conclusive remark? Because with you, not 1, not 2, 5, even 10 sessions are less surreal. With the kind of knowledge you have, with the kind of value you bring to the table, with the kind of expertise you have, so probably we will be in another session. May I say something? Yes. I am not any more special than all of you. What I have is a fearlessness that my parents taught me. मैं बहुत छोटी, माई टीचर्स, माई पेरेंट्स, माई दादी, माई नानी, आ कुक इन अ हाउस, पंडित जी जिनको हम लोग पंडित जी कहते हैं, ब्राह्मण थे, मेरी दादी को बस ब्राह्मण का खाना खाना था, तो पंडित जी हमारे उदयराज पापा मम्मी कहते थे, हमारे बाबा जो मेरे दादाजी का ध्यान रखते थे। पंडित जी रिटायर हो गए 60 साल की उम्र पे, अभी 87 है, हमारे घर पे रहते हैं, काम कुछ नहीं करते, रिटायर होके गाँव गए, 2 हफ्ते बाद वापस आ गए, नीचू बीबी वहां पे, तो वो मेरा पैसा चाहते, प्यार नहीं है, मैं वापस यहाँ पे रह लूँ, इसी तरह तुम्हारा घर है। तो मम्मी कहती वो मेरे फादर इन लॉ है, क्योंकि वो मम्मी को डांटते थे, पापा मम्मी को, बीबी क्या आ रही हो, लेट हो गया, बच्चे वेट कर रहे, तो उनको डांट पीटती थी हमारे बाबा और पंडित जी से। तो मेरा ये दिस इज अबाउट यू, इन द वर्ल्ड यू रीप एज यू सो, द वर्ल्ड इज एन एको, सो माय ग्रेटिट्यूड टू ऑल ऑफ यू, इट्स नॉट अबाउट मी, आई एम एज ऑर्डिनरी एज यू और एज स्पेशल एज यू, बट यू वर सेइंग समथिंग। हां, मिसेस शुभी, शुभी जी से पूछिए।
आपको मेरी आवाज आ रही है? ये वाला नंबर या दूसरा? हाँ ठीक है, सुवीर सुवीर आप मुझे डांटेंगी और नहीं नहीं मैं तुमने मुझे रुला दिया, मैं तुम्हारी पूरी टॉक पे मेरे आंखों से आंसू बहते रहे बेटा, गॉड ब्लेस यू। और मैं ये कहना चाहूंगी मेरी सारी फ्रेंड्स बहुत बहुत आशीर्वाद दे मेरे बच्चे को कि इसका रेस्टोरेंट खूब चले और सेहत बहुत अच्छी रहे। शुक्रिया आंटी, थैंक यू, यू आर टू गुड। Shubhi, I've unmuted you. Shubhi, go ahead. Shubhi, can you hear me? Shubhi? Shubhi is actually my daughter's name. Okay. Hi, Subhiji. So, my name is Nishu. So, because you sing, so, मैंने ये कहा था कि बिल्कुल लास्ट में मैं आपके लिए गाना गाना चाहूंगी क्योंकि आपने फरीदा खान को गाइए, प्लीज गाइए। तुम ही सोचो जरा क्यों न रोगे तुम्हें जान जाती है जब उठ के जाते हो तुमको अपनी कसम जाने जा रोक लो इतनी मान लो। थैंक यू सो मच, it's a pleasure. I want to say something. Yes, Sachna, I've unmuted you. Just give me a minute. Thank you, Nishu. Thank you for your beautiful song. And this is echoing all our devdities' love for you, Suvir. May God bless you completely. And Sachna, please go ahead. Sachna. Yeah, Suvir, hi. I just... Yes, Mittal. आप भी छुपा रही हैं, आपने क्या पहना है? बताइए, दिखाइए। मैंने तो अपना कैमरा ही ऑफ कर रखा था इसी डर के मारे। All right, I would say, Suvir, I know I must compliment. I had also sat down with the feeling ki pata nahi maine, I had read your book and I was like, I don't know what he will talk today. I don't know what will he do today. But मैं सोच के बैठी थी कि मैं शायद अपना काम वाम कर लूंगी आपको ऑन करके, बट मैंने कुछ काम नहीं किया, मैं सिर्फ बैठे सुनती रही, like totally mesmerized by what you were saying. And also जो आप कह रहे थे ना कि आपकी आंखें खराब हैं या आपकी आंखों से दिखता नहीं है, I don't agree on that. You could see every saree and every print on the saree. You know, I want to end this with something for you all. If Mrs. Khandelwal will give us 3 minutes. Thank you, Zarur, Sabir. Jab jab dhundhu tohe saai apne mein tujhe ko main paau more saai jab jab dhundhu tohe saai अपने में आप अपने में तुझको मैं पाऊं मोरे साई जब जब ढूंढूं तो है साई लोग कहे तो जग में है नाही लोग कहे तू जग में है नाही नयन घुमाऊ चहू और मोरे साई जब जब ढूंढूं तो है साई। तो देखिए इससे आपको पता चल गया कि जब ढूंढने आप जाते हो यहीं पे है हमारे साथ, तो ढूंढने जाने की जरूरत ही नहीं पड़नी चाहिए। तो अपने में ढूंढिए और आपको साई मिलेंगे, भगवान मिलेंगे, ईश्वर अल्लाह सब मिलेंगे। Wow, Suvir, hats off. And एक last question पारुल की तरफ से है, बहुत देर से कह रही है। पारुल, मैंने आपको अनम्यूट करा है, give me a second. पारुल, can you hear me? नहीं, मैं बहुत ज्यादा इम्प्रेस हुई हूँ। आई कम फ्रॉम गुजरात एंड ऑल दैट यू वर सेइंग वाज सो मच रिलेटेड टू माई मेमोरीज बिकॉज इट इज कल्चरली सो मच रिच। और जब मेरी शादी दिल्ली में हुई तो आई केप्ट मिसिंग गुजरात, और फिर मैंने हाथ से एम्ब्रॉयडरी, आज मुझे पता होता तो मैं आई वुड हैव वोर वन ऑफ माय साड़ीज दैट एम्ब्रॉयड मायसेल्फ एम्ब्रॉयडर्ड मायसेल्फ। लेकिन दो लाइन ये कहना चाहूंगी, पल भर ठहर जाओ
दिल ये संभल जाए कैसे तुम्हें रोका करूं. That's all I want to say. Oh, very thank nice. You so much for the meeting. फिर आप देख रहे हैं किस तरीके का प्यार यहाँ पे देवदत्ती से है ना. हम सब देवदत्तियों के मन में आपके लिए बहुत इज्जत, बहुत हाई रिगार्ड, बहुत एस्टीम, बिकॉज वी हैव हर्ड योर स्टोरी फर्स्ट हैंड. व्हेन आई वाज गूगल सर्चिंग यू, मुझे कुछ समझ में आ रहा था पर मैं आपके मुंह से छुप कर खाती थी. अनफॉर्चुनेटली किसी ने पूछा नहीं क्वेश्चन, तो फिर मैं ही वो क्वेश्चन ले आई कि आपके बारे में बताइए, बिकॉज दैट इज व्हाट टचेस द नर्व. हम सब विजुअलाइज कर पा रहे थे जब आप अपने आप को उस जर्नी में बता रहे थे. सो गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू एवरीथिंग, सक्सेस, मे यू रीच टू द पिनकल एंड मे आप बहुत जल्दी स्वस्थ हो गए, सुखी समृद्ध रहे हमेशा अपने जीवन में. आई वांटेड टू रिमेन गुप्त लाइक मिसेस वंदना गुप्ता बट खाली दिया बाहर. Suveer, it was a very nice talk and actually मैं सब लोग interact भी कर पाए and there's something which touched everyone. और क्योंकि देवदीति की फॉर्मेशन ही हमारे रिवाइवल ऑफ कल्चर से हुई है, सो एवरीबॉडी इज गॉट अटैच्ड टू व्हाट यू वर सेइंग. हम अपनी तरफ से वी आर ट्राइंग आवर ओन बिट, यू नो, टू रिवाइव कल्चर, चाहे वो साड़ी पहनने से हो या वीवर्स की हेल्प करने से हो. सो टुडेस टॉक वाज सो इम्प्रेसिव. वीवर्स की हेल्प नहीं करते हैं, दिस इज द व्हाट द वेदास, मतलब व्हाट आई मीन टू से वीवर्स की आप नहीं, आप अपनी मदद कर रहे हैं और वीवर्स आपकी मदद कर रहे हैं अपने आप की मदद करने में. So, you know, okay, I change my words from today. I'm not going to use that. I'm not going to use say that. I got your point. So no, I got your point. I'm just keep asking conscious of the words we choose. It's such a deep thing, you know. You just when we do something to help another, we are thinking we have the ability to be bigger. Because in the end, wearing a sari, you're helping yourself. You are adorning yourself, feeling proud of who you are. And you're showing a beautiful version of yourself to the world. So the weaver is in fact helping you be you. So look at it as the weaver helping us, then we are all sorry. No, don't be sorry. You taught me something, you know. But you taught me how to think that way, Vandana. So we are all connected. Aap neeche nahi hai isme. Aapne ek baat boli, maine usme suna. To ye hum logo ki ek dusre se khubi rehni hai ki hum kabhi sharminda na hoye apne aap ko बाहर निकालने में और दूसरे से सीखने में. आपने मुझे अपॉर्चुनिटी दी सुनकर, जब आपने हेल्प कहा, यू डिडंट से इट इन अ बैड वे, यू वर सेइंग द राइट थिंग. ऑल आई एम सेइंग इज द वर्ड हेल्प इज रॉन्ग बिकॉज द वीवर आल्सो, बट यू आर सपोर्टिंग द वीवर इन हिज जॉब एंड द वीवर इज हेल्पिंग यू बी यू, सो यू आर नॉट रॉन्ग. द वन थिंग आई डोंट वांट यू टू फील इज सॉरी बिकॉज यू ब्यूटीफुल बिकॉज वी वांट यू टू कीप सपोर्टिंग वीवर्स एंड बिकॉज इन सपोर्टिंग वीवर्स यू आर हेल्पिंग देम लिव देयर लाइफ एज दे हेल्प यू लिव योर्स. That's the connection. But don't be sorry. You did the right thing. On this note, Suveer, I'm really sorry to interrupt, but on this note, I have got to moderate the session. And we want to leave people wanting more. हम सब चाहते हैं कि हमारे सारे members बोले, please Suveer को बुलाओ, please Suveer को बुलाओ, please Suveer को बुलाओ. सब लोग applaud करें Suveer के लिए, सब लोग दुआएं दें Suveer. मैं आप लोगों के लिए. और आप लोगों की आपकी book launch may it reach the skies Suveer and may you do really well. हम सब की तरफ से thank you very much for being in on this session. और भूलिएगा मत, कल का session है Thursdays with Sapna. Suveer, आपके लिए भी invitation है. आपको बहुत अच्छा लगेगा. हम लोग एक एक चीज को पकड़ के उसे एनालाइज करते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से डेप्थ में जाके हम अपने ही अंदर से वो शक्ति अनलीश कर सकें, हम खुश रह सकें, माहौल में उत्साह और उमंग फैला सकें और अपना जीवन एक विनर होके एक इंडियन लेडी अपने कल्चर को फॉलो करती हुई माहौल में शांति अपने अंदर सजगता बनाई हुए कैसे जी सकती है. वी आर ट्राइंग टू सेट एन एग्जाम्पल. सो सुवीर, I welcome you to the session as well. Please send me the link. Renuji, please send me the link. Thank you, Renuji, for putting us to Suveer. Thank you, Suveer, for coming here. Thank you very much. Thank you for having me, all of you. Thank you so much. Namaste.